फाइनली मैंने यहाँ पे मंगा लिया है अमेजन से HP GK320 का यहाँ पे कीबोर्ड, जो कि एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है, जहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर मिल जाते हैं, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। अलग अलग चीज़ें यहाँ पे इसके बोर्ड पे भी दिखाई जा चुकी है और यहाँ पे देख सकते हो आप पूरा मैकेनिकल यहाँ पे कीबोर्ड होने वाला है। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा इसका ब्रांड दिया गया है, जहाँ पे हम लोग इसे अनबॉक्स कर सकते हैं। पीछे में यहाँ पे पूरा डिटेल दिया गया है, जो कि कुछ चाइनीज़ में भी है। आप लोग चाहो तो उसे पढ़ सकते हो, क्योंकि मेरे समझ के बाहर की चीज़ें है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब हम लोग इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि यहाँ पे और क्या क्या चीज़ें आपको मिल सकती है। आप देख सकते हो कितना अच्छा यहाँ पे पैक करके दिया गया है इसको। और इसके अंदर आप देख सकते हो यहाँ पे आप लोग जो इंजेक्शन की कैप हो वो भी आपके पास अवेलेबल है। और फिर यहाँ पे आपको दिख जाता है कीबोर्ड, और यहाँ पे वायर्ड कीबोर्ड है, जो कि आप लोग इजीली यूज कर सकते हैं। चाहो तो आप पीसी में, लैपटॉप में, अगर चाहो तो आप इसे कनेक्ट करके फ़ोन से भी यूज़ कर सकते हो, टाइप सी कनेक्टर या जो कुछ भी हो उस हिसाब से। और यहाँ पे इसका जो साउंड है काफ़ी ज़बरदस्त आता है, क्योंकि मैकेनिकल स्विच जानते हो आप लोग कितना बेस्ट होता है यहाँ पे यूज़ करने के लिए। और यहाँ से हम लोग जो की कैप है उसको निकाल भी सकते हैं, जो कि यहाँ पे दिया गया आप देख सकते हो। और फुल यहाँ पे आपको ज़बरदस्त मैकेनिकल स्विच मिल जाता है, जिसका आप लोग गेमिंग के लिए काफ़ी बेस्ट यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे हम लोग आपको यहाँ पे और भी चीज़ें मैं दिखा दूँ, उससे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बताई गई है और इसके बारे में पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है, तो आप लोग इसे चाहो तो पढ़ सकते हो। वारंटी कार्ड भी मिल जाता है यहाँ पे, और फिर आप लोग इसके बारे में पूरा फुल डिटेल ले सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे आपको कुछ और भी चीज़ें दी जाती हैं, जो कि आप इसका बाद में आसानी के साथ पढ़ सकते हो अगर मन करे तो। अदरवाइज़ आप इसको इग्नोर करो, क्योंकि ये इग्नोर करने के लिए ही दी जाती है, क्योंकि कोई पढ़ता नहीं है। अब इसे कनेक्ट करते हैं हम लोग अपने लैपटॉप में, और यहाँ पे जो इसके इंडिकेटर है, जो 4 LED इंडिकेटर है, आप देख सकते हो काफ़ी ज़बरदस्त लगता है। और यहाँ पे हम लोग लाइट ऑफ करके इसको चेक करेंगे तो काफ़ी और भी ज़बरदस्त यहाँ पे आप देख सकते हो कितना ज़बरदस्त यहाँ पे लाइटिंग दिया जा रहा है और कितना बेस्ट यहाँ पे लग रहा है। तो यहाँ पे हम लोग बारी बारी से सब चीज़ देख सकते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे अलग अलग कंट्रोल से आप लोग अलग अलग यहाँ पे चीज़ें कर सकते हो, अलग अलग इंडिकेटर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे गेमिंग मोड के लिए अलग इंडिकेटर है, और उसके साथ साथ और भी बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग इजीली परचेज कर सकते हो इसे, और काफ़ी आपके लिए मतलब काफ़ी फ्रेंडली बजट में आपको मिल भी जाता है, और आप लोग इसका इजीली यूज़ कर सकते हो। तो अब यहाँ पे आप देखते रहिए कुछ जादुई करामात, जो कि आपको RGB के थ्रू दिखेगा। और मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।